68 सालों तक इस इंसान को लगातार हिचकियां आती रही। जी हां, आप बिल्कुल ठीक सुन रहे हैं। अमेरिका के रहने वाले चार्ल्स ऑसबॉर्न नाम के एक व्यक्ति को पूरे 68 सालों तक हिचकियां आती रही और इन 68 सालों में मिस्टर चार्ल्स ऑसबॉर्न को इतनी ज्यादा हिचकियां आई कि इनका नाम अब तक सबसे ज्यादा हिचकियां लेने के लिए गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी दर्ज हो चुका है। और मिस्टर चार्ल्स ऑसबॉर्न कुछ इंटरव्यूज में खुद अपनी इन हिचकियों के बारे में भी बता चुके हैं। तो हर दिन इस तरह के गजब के फैक्ट्स जानने के लिए इस चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब।